वेलकम बैक टू माय चैनल दैट्स कॉल अ गर्ल और मैं हूं आकांक्षा। सो गाइस, ये वीडियो सर्दियों के लिए आपके लिए बहुत हेल्पफुल होने वाली है। अगर आपने भी सर्दियों के लिए अभी तक कोई बॉडी बटर नहीं लिया है तो गाइस प्लीज इस वीडियो को देखिए और उसके बाद ही डिसाइड कीजिएगा कि आपको कौन सी ब्रांड का बॉडी बटर चाहिए। सो गाइस, इन टुडेज वीडियो आई एम गोइंग टू रिव्यू वाओ स्किन साइंस अमेजॉन रेन फॉरेस्ट कलेक्शन बॉडी बटर, जो कि इस टाइप के पैकेजिंग में आया था। ये इसकी आउटर पैकेजिंग है, आउटर बॉक्स है, और ये इसकी इनर पैकेजिंग है। इनर पैकेजिंग का जो बॉक्स है वो वाओ स्किन साइंस के स्टैंडर्ड पैकेजिंग है काइंड ऑफ, और जबकि ये जो ग्रीन कलर का बॉक्स है ये सिर्फ और सिर्फ जो एक्सक्लूसिव रेन फॉरेस्ट कलेक्शन है ना वाओ स्किन साइंस का, उसके प्रोडक्ट्स इस टाइप की पैकेजिंग में आते हैं। सो गाइस, पैकेजिंग इंग्रेडिएंट के बारे में हम बात करेंगे, लेकिन सबसे पहले मैं इसके दो की इंग्रेडिएंट के बारे में आपको बताना चाहती हूँ। ये जो बॉडी बटर है उसमें जो की इंग्रेडिएंट है वो है टुक्यूमा बटर एंड कुपुआसू बटर एंड प्रो विटामिन B5। ये जो दो मैंने इंग्रेडिएंट्स के नाम लिए, टुक्यूमा बटर एंड कुपुआसू बटर, ये दो इंग्रेडिएंट सिर्फ और सिर्फ एक्सक्लूसिवली जो साउथ अमेरिका के अमेजॉन रेन फॉरेस्ट है वहां पे पाए जाते हैं। गाइस, बहुत ही एक्सोटिक इसमें इंग्रेडिएंट उन्होंने चुन के डाले हैं। फॉर्मुलेटेड इन यूएस ये प्रोडक्ट है। और चलिए, ये हो गया इसके इंग्रेडिएंट की बात। बहुत ही रेयर इंग्रेडिएंट आपको इस जो रेन फॉरेस्ट कलेक्शन है ना वाओ का, उसमें मिलेंगे। सो गाइस, सबसे पहले मैं आपको बता दूं इसका एक्सपीरियंस। सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूंगी मेरा एक्सपीरियंस इस बॉडी बटर के साथ। गाइस, 3-4 दिन मैंने इसे भी मौका दिया, इसे ट्राई किया। जैसे कि अभी कुछ दिन पहले मैंने न्यूली लॉन्च मामा अर्थ का एक बॉडी बटर आया, उपटन बॉडी बटर, उसका एक्सपीरियंस मैंने आपके साथ शेयर किया था। बहुत ही हॉरिबल मेरा इसके साथ एक्सपीरियंस रहा था। सिमिलरली मैं इसका भी एक्सपीरियंस आपके साथ शेयर करूंगी। सबसे पहले प्राइस से स्टार्ट करते हैं। गाइस, 200 ग्राम की क्वांटिटी आपको 399 रुपीज में मिलती है। ये इसका MRP है, लेकिन हमेशा वाओ के प्रोडक्ट के ऊपर अप टू 40% ऑफ मिल ही जाएगा। और अभी तो नायका पे पिंक फ्राइडे सेल भी चल रही है, जिसमें वाओ पे बहुत ही ज्यादा ऑफर में है वाओ के प्रोडक्ट, तो इसलिए आपको करीब 200 या 250 रुपए तक ये प्रोडक्ट मिल जाएगा। गाइज, अमेजिंग प्रोडक्ट है। स्मेल की बात करूं, कंसिस्टेंसी क्रीमी कंसिस्टेंसी है, काफी एकदम सही है, परफेक्ट कंसिस्टेंसी है बॉडी बटर के लिए। उसके साथ साथ गाइज, ये आपके जो मॉइस्चर है ना बॉडी को, आपको इसे रीअप्लाई करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। एटलीस्ट मुझे इसे रीअप्लाई करने की जरूरत नहीं पड़ी, लेकिन मैं आपको बता दूं मेरी स्किन ना बहुत ज्यादा ड्राई स्किन में नहीं आती है। मेरी स्किन ड्राई है बट एक्सट्रीमली ड्राई नहीं है, तो मुझे इसे रीअप्लाई करने की जरूरत नहीं पड़ी है एक भी बार। इसकी स्मेल बहुत ही ज्यादा अच्छी, बहुत ही सूथिंग स्मेल है। अगर कंपेयर करूं मामा अर्थ के उपटन बॉडी बटर से, इसकी स्मेल उससे कहीं ज्यादा बेहतर है। बहुत ही परफ्यूम काइंड ऑफ स्मेल आती है, बहुत अच्छी है इसकी स्मेल। उसके साथ अगर मॉइस्चर लॉक की बात करूं तो गाइज, पूरा दिन मुझे रीअप्लाई करने की जरूरत नहीं पड़ी। जैसे कि मैंने आपको बताया, अगर ग्रीसी की बात करूं एकदम ग्रीसी नहीं है। हो सकता है जब आप इसे एकदम लगाएं तो हो सकता है 1-2 मिनट तक आपको लगे कि आपने कुछ लगाया है, लेकिन ये सिर्फ और सिर्फ फर्स्ट या सेकेंड एप्लीकेशन तक होगा। जैसे 3rd-4th डे में ऐसे बिल्कुल भी नहीं होगा। एकदम ग्रीसी नहीं है, एकदम नॉन ग्रीसी है। उसके साथ साथ अपना काम करता है। अगर आपको इसे कैसे अप्लाई करना है, नहाने के साथ ही आपको पैट ड्राई जब आपकी स्किन हो ना तभी इसे लगा लें, ठीक है। सूखने के बाद भी लगा सकते हैं, बट इसके डायरेक्शन में यही मेंशन है कि अगर आपको चाहिए कि आपकी स्किन एकदम वेलवेटी सॉफ्ट रहे, लश वेलवेटी सॉफ्ट स्किन के लिए आपको अपनी पेट ड्राई स्किन पे इसे लगा। तो गाइस, मैं आपको ये जो प्रोडक्ट है वो हाईली रिकमेंड कर रही हूँ, हाईली रिकमेंड कर रही हूँ। अगर आपको लगता है कि, जैसे कि आप लोग कमेंट सेक्शन में हमेशा बोलते हैं कि आपको लगता है कि मैं जेन्युइनली आपके साथ अपना रिव्यू, अपना एक्सपीरियंस शेयर करती हूँ, तो गाइस इस प्रोडक्ट को आप एक ट्राई जरूर दीजिएगा। आप एकदम भी ना डिसअपॉइंट नहीं होंगे, तो एक ट्राई तो देना बनता है। तो चलिए अब जल्दी से इसकी ना पैकेजिंग के बारे में। गाइस, वाओ स्किन साइंस का अमेजॉन रेन फॉरेस्ट कलेक्शन बॉडी बटर इस टाइप के पैकेजिंग में आता है, जिसके जो की इंग्रेडिएंट है वो है टुक्यूमा बटर एंड कुपुआसू बटर and pro vitamin B5 for lush velvety soft skin, no paraben, silicone, mineral oil or added color. Net volume is 200 ml और 200 ml क्वांटिटी आपको 399 रुपीज की मिलती है। न्यूली मैन्युफैक्चर्ड प्रोडक्ट है, सितंबर में इसका मैन्युफैक्चर हुआ है, और इसकी जो शेल्फ लाइफ है वो है 2 साल। मेड इन हिमालयाज, बायोएक्टिव स्किन केयर, डर्मेटोलॉजिकली टेस्टेड, क्वालिटी फ्री, 100% वेगन एंड फॉर्मुलेटेड इन USA। कॉशन यहाँ पे इसमें मेंशन है कि आपको अपने आई एरिया से इसे दूर रखना है, और पैच टेस्ट रिकमेंडेड है। की इंग्रेडिएंट यहाँ पे आप देख सकते हैं, जो कि वीडियो को पॉज करके भी अगर आप इंटरेस्टेड हो तो पढ़ सकते हैं। और गाइस, उसके बाद इन्होंने बोला है, क्लेम किया है, banish dryness and pamper your skin with a super moisturizing goodness of वाओ स्किन साइंस बॉडी
एंड इट इज परफेक्ट फॉर डेली यूज, सूट्स ऑल स्किन टाइप। सो गाइज यहाँ पे इन्होंने जो भी क्लेम किया, डिटेल क्लेम आप यहाँ पे पढ़ सकते हैं आप चाहें तो। हाउ टू यूज इसमें मेंशन है जो कि मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया है। तो ये होगा इसकी आउटर पैकेजिंग। चलिए आप देख लेते हैं अंदर से ये किस टाइप की पैकेजिंग में आता है और इसकी कंसिस्टेंसी कैसी है। तो गाइज अंदर से ये एज यूजुअल जो वाव स्किन साइंस के जो स्टैंडर्ड पैकेजिंग है उसी में आता है, और सारी इन्फॉर्मेशन जो आउटर बॉक्स पे थी वो सारी इनर बॉक्स पे भी लिखी है। हर छोटी से छोटी डिटेल इन्होंने इसमें मेंशन की है। उसके साथ साथ अंदर से अगर आप देखेंगे तो ये इस टाइप की बॉक्स में आता है, काफी यूनिक काइंड ऑफ इसकी पैकेजिंग है। और यहाँ पे आपको एक लिड मिलती है। तो गाइज इस टाइप का व्हाइट कलर का ये बॉडी बटर है जो कि एकदम परफेक्ट है कंसिस्टेंसी में। ये देखिए बहुत ही इजीली ग्लाइड हो जाता है, बहुत इजीली एब्जॉर्ब हो जाता है, बिल्कुल भी हैवी नहीं लगता। और उसके साथ साथ गाइज बहुत ही ज्यादा एक इंपॉर्टेंट बात इसके बारे में ये है कि पानी से हाथ वाथ धोने के बाद भी, इवन अगर आप हैंड वॉश से भी अगर आप हाथ धोएंगे ना तब भी इसका असर कम नहीं होता है। सिमिलरली जितना ये पहले भी आपके हाथ को मॉइस्चराइज करता है ना, पानी से उसका असर नहीं जाता है, जो कि बहुत ही ज्यादा अमेजिंग बात है। जबकि मामा अर्थ का जो बॉडी बटर है ना उसके साथ ऐसा नहीं है, पानी से धोने के बाद वो तुरंत चला जाता है, जबकि कितना ज्यादा हैवी है। जबकि जैसे कि मैंने आपको बताया था बहुत हैवी है, लेकिन पानी से धोने के बाद उसका असर तुरंत निकल जाएगा।